सत श्री अकाल दोस्तों, आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। सूखी खांसी। आजकल जैसे मौसम है तो सूखी खांसी हो तो उसके लिए हमें आज दो कलर चाहिए। एक हमें चाहिए ब्लू कलर और एक चाहिए ब्राउन कलर। हम इसको पहले कागज़ पे लगा के देख लेते हैं, पेपर पे, हाथ पे। हमारी मिडल फिंगर और इंडेक्स फिंगर, इन दोनों पे ये पॉइंट लगेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं ब्लू कलर की। ये जो हमारा ब्लू कलर है, ये हमारी इंडेक्स फिंगर के सबसे ऊपर टिप के जहाँ पे हमारा ये गुलाई स्टार्ट होती है वहाँ पे लगेगा एक। फिर इसके बाद ये जो हमारा कट है, फिंगर का पोर है हमारा, जहाँ शुरू होता है पहला, उसके थोड़ा सा ऊपर ये दो पॉइंट हमारे लगेंगे ब्लू। इसको हम हाथ पे भी लगा के दिखा देते हैं। इंडेक्स फिंगर सबसे पहले हमारा लगेगा यहाँ पर ब्लू ऊपर। फिर ये जो हमारा जॉइंट है, जॉइंट से थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर लगेगा। ये तो हमारे हो गए इंडेक्स फिंगर के पॉइंट। अब जो ब्राउन कलर हमने लगाना है, ये हमारा लगेगा सबसे पहले ऊपर टिप पे, बिल्कुल सेंटर में, टॉप पे। फिर हमने इसका ऊपर वाली जो टिप है हमारी, ऊपर वाला जो पोर है हमारा फिंगर का, ये वाला हिस्सा, इसका हमने सेंटर करना है। सेंटर से इन दोनों के सेंटर में, ये हो गया सेंटर, 1/4 हो गया ये। यहाँ पर हमने ब्राउन कलर और लगाना है। ये दो जगह पे हमने ब्राउन और यहाँ पर ब्लू। अब जिनको सुजोग आता है उनके लिए जो हमारे ये पॉइंट हैं, ये है SP1 और SP2, SP1 और SP2। और ये जो है हमारा लंग्स के पॉइंट हैं, LU11 और LU10। LU10 और LU11 के ऊपर हमें लगाना है ब्लू कलर। SP1 SP2 पे लगाना है हमने डार्क ब्राउन कलर। ये तो होगी हमारी बात इसकी। अब हम हाथ पे भी आपको दिखाते हैं। ब्लू हमें लगा दिया था, ब्राउन कलर हमारा लगेगा ये दो पॉइंट पे, ऊपर टिप पे और इसके सेंटर से बिल्कुल सेंटर में 1/4 पे, यहाँ पे ये ब्राउन। अब कभी आपको कहीं गए हैं, कुछ खाने के बाद थोड़ी सी खांसी आ गई, तो मैं आपको एक पॉइंट और बता रहा हूँ। ये छोटी मोटी खांसी के लिए है। जहाँ पे आपका गले में ये गड्ढा बनता है, यहाँ पर आप इसको अगर थोड़ा सा क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज दबाएंगे, प्रेशर देंगे 1-2 मिनट के लिए, तो आपकी खांसी उसी समय ही बंद हो जाएगी। कई बार होता है किसी को चाय पीने से खांसी आती है, किसी को कोल्ड ड्रिंक पीने से खांसी आती है, या कुछ खाने के बाद थोड़ी देर के लिए खांसी आती है। तो जैसे ही आप इसको थोड़ा सा दबा कर रब करना है, थोड़ी सी पेन होगी आपको, कोई बात नहीं, तो आपकी खांसी उसी समय ही ठीक हो जाएगी। ये भी बहुत बढ़िया, बहुत ही एक्टिव पॉइंट है। बाकी आपने जो पॉइंट वो लगा दिए, उससे आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। फिर हम अगले एपिसोड में बात करेंगे कि अगर किसी की को सांस फूलने की बीमारी है, सीढ़ी चढ़ते हुए चलते टाइम सांस फूलती है, या किसी को दमा है, या कई इन्हेलर लेते हैं, उन सब का इलाज हम घर में बैठे कैसे ठीक कर सकते हैं। ये चीज़ें छोटी छोटी हैं। और आपसे एक मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आप सभी साथी चाहते हैं कि हमारा इंडिया ड्रगलेस बने,
और हम इन दवाइयों से थोड़ा सा छुटकारा पा सकें, तो आप मेरी इस वीडियो को सबको भेजें और सबको बोलें कि इसको सब्सक्राइब करें, ताकि हम इस भारत को, जो हमारी जनता है 135 करोड़ की, उसमें से कुछ आप 5-10 करोड़ या 100 करोड़, 5-10 करोड़ लगा लीजिए जो बहुत अमीर है, बाकी के सब इतने पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते कि हम हर समय हॉस्पिटलों के चक्कर काटें। तो क्यों ना हम घर में बैठकर अपने आप को ठीक करें ना। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो हम, हॉस्पिटल हमारे लिए है, हम चले जाएंगे वहाँ पे, मगर हमने इस ड्रगलेस इंडिया के अंदर योगदान देना है, और आपने इस वीडियो को, सभी वीडियो को और आगे बढ़ाना है। तब तक के लिए नमस्कार, हैव ए नाइस डे।